पानी का बहाव काफी कम हो चुका है। बाकी जो भी आसपास के लोग थे उनको बता दिया गया है, सभी सुरक्षित है। पानी का जो लेवल था वो काफी कम हो चुका है, सभी अभी लोग आराम से है और घर पे से कुशल है। हालात कैसे बिगड़े, क्या कारण रहा? हालात तो पानी का रिसाव धीरे धीरे वो बांध से निकल ही रहा था, तो उसके चक्कर में ही थोड़ा सा पानी का बहाव थोड़ा सा तेज हो गया, तो उसी चक्कर में हालात बिगड़े थे। बाकी प्रशासन ने पहले से ऑलरेडी सबको बता दिया था कि सभी सावधानी पूर्वक बरते और अपना अपना ध्यान रखें। धूल मिट्टी से, पत्थरों के ढेर से तब्दील हो चुकी है।